हे वेलकम टू माय स्वागत है आपका आज के मेरे इस मिनी ब्लॉग में। तो दोस्तों अभी मैं आया स्कूल से। तो दोस्तों अभी मैं जाऊंगा नहाने, तो नहा के आपसे बात करते हैं। तो चलो गाइस चलते हैं। तो दोस्तों मैं तो अभी नहा लिया हूँ और मैं आया हूँ अपनी छत पे। यहाँ पे ना गाइस धूप बहुत तेज हो रही है। मैं ना आपसे छाव में बैठ के बात करता हूँ। दोस्तों मैं आपको पौधे दिखाता हूँ अपने, देखो। ये ना गाइस ये पौधा ना सतूस का है, ये वाला सतूस का पौधा है ये। और मैं आपको नारियल के पौधे दिखाता हूँ। दो है हमारे पास, देखो मैं आपको दिखाता हूँ। एक पता नहीं कहाँ गया, एक ये रहा, ये वाला नारियल का है। तो और भी हमारी छत पे यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे बहुत तेज धूप हो रही है। मैं आपसे नीचे चल के बात करता हूँ। तो चलो गाइस चलते हैं। तो एक और नारियल का पौधा मिल गया है जो कि यहाँ पे बाहर गिरा था धूप में। देखो ये भी नारियल का भाई, और वो भी नारियल का है, ये भी नारियल का है और ये भी नारियल का है। तो दोस्तों मैं आपसे बाहर चल के बात करता हूँ। तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ अपने परले घर। तो अभी मैं जाऊँगा अपने दोस्त के पास, क्योंकि उसका फ़ोन आया था मेरे पास। तो मैं आपसे वहाँ जाके बात करता हूँ। तो चलो गाइस चलते हैं। तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ बाहर मेरे दोस्त खेल रहे हैं। तो मैं आपसे वहाँ जाके बात करता हूँ। तो चलो गाइस चलते हैं। दोस्तों ये मेरे दोस्त यहाँ पे पिज्ज़ा की रेडी पे बैठे हैं। देखो इसका नाम है बुम बम, यासी, और ये है कुक्कू। दोस्तों इन भैया ने रेडी चला दी, ये तो जाने लग रहे हैं रेडी पे ही बैठ के। तो दोस्तों मैं तो अभी अपने दोस्त के ट्यूशन के बाहर खड़ा हूँ। उसकी ट्यूशन की छुट्टी होने वाली है। तो देखते हैं गाइस वो कब होती है उसको ट्यूशन की छुट्टी। जब वो आएगा, जब मैं आपसे बात कराता हूँ। ये आ गए, बहुत देर बाद आए ये देखो। तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ मेरा दोस्त आ गया अभी ट्यूशन से। देखो ये सारे खड़े हैं, ये ना गाइस बंदर को भगा दे। देखो देखो गाइस ये सारे बंदर को भगा रहे हैं और ये डर रहा है शिव। ओ गाइस मैं बादरगढ़ से हूं, बादरगढ़ ये अपना देवू भाई, ये अपना ये देव, ये शिव, और ये खटमल छोटा और इसका भाई से चलाया गया है अभी घर पे। तो ये जा रहे हैं अभी अपने बैग धर रहे हैं घर पे। ये अपना देव और ये छोटा खटमल। क्या कह रहा भाई तू बता। नुका कि नई पैंट खरीदी है कटमल इसने। गाइस इसने ना नई पैंट खरीदी है तो शो ऑफ कर रहा है। ये देखो ये मना कर दिखाई तेरे से तू ही कर रहा है। इससे अच्छी तो पैंट की शक्ल ही है। अरे तू तो दोस्तों ये बैग भराने जाते हैं। तो चलो गाइस चलते हैं। बाय बाय। तो दोस्तों ये इस छोटे खटमल का भाई अभी ना दुकान पे गया है चीज लेने, तो आपको दिखाता हूँ। तो भाई अभी ना एक प्लान करते हैं, जो छोटा खटमल है ना उसे ना दोनों चिढ़ाएंगे गाइस। आप देखना वो ना हमें मारेगा, देखना गाइस आप। छोटे खटमल देखो गाइस ये है छोटे खटमल का भाई, बड़ा खटमल, बड़ा खटमल। तो दोस्तों अभी ना ये सारे दोस्त आ गए। देखो अभी ये शिव का भाई गया दुकान पे चीज लेने। तो दोस्तों ये अभी कह रहे हैं कि सभी खेलेंगे। तो गाइस
जब उसका भाई आएगा तो मैं आपसे बात करता हूँ। सारे आ गए हैं दोस्तों, देखो अभी दोस्तों अभी हम खेल लेंगे, अभी करते हैं पुगम। अभी सारे कह रहे हैं कि हम खेलेंगे पीपल की भूतनी, तो भाई सभी पुगम करते हैं। भाई जल्दी आ जल्दी आ जल्दी आ, बाद में खा लियो। देखो गाइस ये खटमल खाने पे ही लग रहा है। अरे भाई मजाक कर रहा हूँ, मजाक मजाक कड़ वक्कड़ बम्बे वो 5 में से निकले 2। किसको निकालेगा भाई? इसने निकाल दिया देव को। अक्कड़ वक्कड़ बम्बे वो 5 में से निकले 2। किसको काटेगा भाई? ने तो मुझे लिखा दिया, अभी ये 2 रह गए। अक्कड़ वक्कड़ बम्बे वो 5 में से निकले 2। किसको निकालेगा भाई? भगवान को तू ये कर भाई देव की का ही आ गई है भाई। ये तो डीम दे नहीं रहे, आप सिर्फ दे रहा है। पी लो भाई, पानी पी लो। अरे भाई ये तो दोनों हाथों में चीप हो गए। दोस्तों अभी यहाँ पे बंदर आ गया। देखो सारे यहाँ पे भाग आए। गाइस अभी तो हम खेल रहे थे, जाके बंदर की आवाज आई ना, सारे भाग गए। देखो अबे भाई वो कुत्ता है, ये इतना डरता है, तुम्हारा भाई नहीं डरता है। देखो बंदर सावड़ा के वो उनके घर में उतर रहा है, देखो वो वहाँ से बैठ गया। देखो दूसरा भी बंदर आ गया भाई, वो उतर गया उनके घर में। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अभी फिलहाल मैं करूँ एडिटिंग, तो अभी वीडियो को यहीं पर नहीं करते हैं एक आज की वीडियो में। सो थैंक यू वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो तुम्हारे भाई का चैनल सिद्धार्थ का। सो थैंक यू सो मच, बाय बाय एंड टेक केयर।